न्यूज विजन में आपका स्वागत है। न्यूज विजन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। यहाँ पर संजय गांधी जी, बिहार गांधी, कल्याण सिंह जी, तमाम नेता लोग यहाँ पर आ चुके हैं और यहाँ पर तमाम उपलब्धियाँ मतलब उन्होंने विकास कार्य किए हैं। लेकिन एक छोटा सा उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत करना चाहता हूँ कि सुल्तानपुर से जब हम आप चलते हैं, आप भी चली होंगी, तो रास्ते में तमाम प्रकार के गड्ढे दिखाते हैं और उस गड्ढे में फंस करके तमाम यात्रियों की दुर्घटनाएं हो जाती हैं, काफी मौत हो जाती है। कोशिश करते हैं कि इस सड़क को ठीक किया जाए, ठीक है? और बहुत प्रसिद्ध जगह है जी, और यह मेरा फर्ज नहीं। वो सुल्तानपुर से जौनपुर के लिए। अच्छा, वो मैंने देखा नहीं। वो बाईपास जो बन रहा है उसके अलावा। और एक प्रश्न और कि इस क्षेत्र को जीतने के बाद आप क्या देना चाहती हैं जनता के लिए? मैं कुछ नहीं बोलूँगी, मैं वही करूँगी जो मुझे कहा जाता है। यहाँ के लोगों से मैं पहले दिन से बैठ चुकी हूँ, व्यापारियों से, किसानों से, नौजवानों से, और मैं उनको पूछ रही हूँ कि आप, और मैं नोट्स ले रही हूँ कि क्या क्या चीज़ों की जरूरत है, और एक के बाद एक वही करती जाऊँ। थैंक यू, धन्यवाद। बहुत ही कर्मठ विधायक देवमणि दुबे जी, जो राष्ट्रीय कवि भी हैं, माननीय विजय त्रिपाठी जी, घनश्याम चौहान जी, पारसनाथ सिंह जी, गोविंद तिवारी जी, विजय मिश्रा जी, डॉक्टर हीरालाल जी। मुश्किलें अब भी कई हैं राहे जनपद में यहाँ भाजपा से मेनका मां आजमाने के लिए। मैं सीधे ममता मई मेनका गांधी जी को माइक देता हूं और मुझे आगे के कार्यक्रमों के लिए जाना है। मैं माननीय की अनुमति से आप लोगों के आशीर्वाद को लेकर के मैं आगे तातो मोरैनी के लिए जा रहा हूं और आप लोग ध्यान से माननीय को सुनेंगे, उनको आशीर्वाद देंगे और उनकी शुभकामनाएं ग्रहण करेंगे। आप लोग आपस में परस्पर अभिनंदन का आदान प्रदान करेंगे।